हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक नए वीडियो में। तो अभी हम निकले हैं चेक करने के अपना आउटपुट और वीडियो की क्वालिटी और वीडियो का एंगल कैसा आ रहा है। होपफुली कि अब अच्छा आ रहा होगा, क्योंकि अभी तक सुबह से मैं इसको टेस्ट ही कर रहा हूँ कि शायद इस बार मेरा ऑडियो जो है वो सही आ जाए। मैं ऑडियो को लेकर के बड़ा परेशान हूँ। यहाँ पर रोड थोड़ी सी खराब, तो खराब रोडों का तो इंडिया में जाल लिखा है, ऐसा नहीं है कि खराब रोडें अच्छी रोडें भी हैं। तो अभी निकल आए हैं हम यहाँ पे देवा रोड पे। चेक कर लेते हैं यहाँ पे भी कि कितना क्या होगा हिसाब से। बस मेरा ऑडियो सही आ जाए। वीडियो का एंगल तो मुझे ऑलमोस्ट सही लग रहा है, बिल्कुल आप लोगों को सही लगेगा। कैमरे का वेट मेरा बहुत है एक्चुअली, जैसे हेलमेट बार बार आके झुक जाता है तो उस वजह से कैमरे का जो एंगल है वो डाउन हो जाता है। तो ऑडियो सही आ जाए इस बार, और होपफुली मेरा वीडियो मुझे दिखाई पड़ ही रहा है, तो इस वजह से शायद शूट ना हो रहा हो। जो से यही बना रहा हूँ कि काश शूट हो रहा हो। देखते हैं कि वीडियो पर शूट हो रहा होगा और कैमरे का अच्छे एंगल के साथ में आ जाएगा तो उसको उसकी बात क्या होगी। तो एक बात कह रही थी आप लोगों से, आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक किया, शेयर किया और सब्सक्राइब किया। उन सारी चीज़ों के लिए बहुत बहुत थैंक यू। इसी तरीके से चैनल को और लोगों तक शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और अपना सपोर्ट बनाए रखिए। बस इतनी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से। देखते हैं कि इस बार का आउटपुट कैसा आता है। इस बार अच्छा वीडियो आ रहा हो मेरा। मैं सुबह से घूम ही रहा हूँ कि मेरा ऑडियो सही हो जाए, बट मेरा ऑडियो नहीं सही हो रहा है। तो कहते हैं ब्लाइंड टर्न, बिना फ़ोन दिए अगर आप चल रहे हैं और आगे से कोई आ गया, बहुत गदर उड़ाते हुए चल रहे हैं। कैसा आता है। यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है थोड़ी सी ऑफ रोडिंग। देखते हैं क्या ऑफ रोडिंग होता है। हो रही है एक्चुअली, रास्ता आगे सही होगा मैं निकल जाऊँगा। रास्ता आगे ज़्यादा सही नहीं है, तो क्या बोलते हैं आप लोग, निकाला जाए? निकाला जाए। ये ट्रैक्टर वाले भैया लोग रास्ता बना करके गए हैं एक कुत्ते का, तो गाड़ी का इंजन लगा। देख लेंगे इस बार कैसा आ रहा होगा वीडियो का एंगल और ऑडियो का आउटपुट। बिल्कुल ही अच्छी से आ रही हो मेरी आवाज़। तो इस बार मैंने माइक जो है जस्ट एकदम माउथ के फ्रंट में लगा रखा है, ताकि अच्छे तरीके से मेरी आवाज़ को ये पकड़े, क्योंकि ये अदर साउंड को वो भी बहुत अच्छे तरीके से पकड़ रहा है। इवन मेरी बाइक की आवाज़ और जो बगल से निकलती हैं गाड़ियाँ उनकी आवाज़ भी बहुत अच्छे तरीके से ये पकड़ रहा है। बस मेरी ही आवाज़ पता नहीं क्यों स्लो कर दे रहा है। तो पुलिस इस बार मेरी आवाज़ भी अच्छे तरीके से ले गए। देखते हैं कि इस बार क्या होता है। क्योंकि कैमरा हैवी होने की वजह से मेरी गर्दन पे जोर पड़ रहा है। तो ये अभी तो ठीक है छोटे टाइम के लिए, छोटे डिस्टेंस के लिए, बट जब मैं लॉन्ग ड्राइव पे निकलूँगा तो ये मेरे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा, क्योंकि ये अच्छा खासा मेरी नेक पे प्रेशर बना रहा है। जो सारे चैलेंजेस होते हैं, सारे चैलेंजेस को देखना पड़ता है। तो आपको अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ उसको लाइक कर दीजिएगा
चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।